तो बच्चों ये देखिए अभी मेरे पास कितने, देखो बच्चों अभी हमारे पास कितने सारे रेसिंग कार हैं और बच्चों हमारे पास स्कूटी भी है। तो बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों आज हम मॉल जाएंगे और आपको दिखाएंगे। तो बच्चों देखते हैं कि हमारा स्पाइडरमैन कहाँ है। तो बच्चों अभी ये रहा हमारा स्पाइडरमैन। अभी बच्चों हम स्पाइडरमैन को लेके चलते हैं पार्किंग में। तो बच्चों चलिए हम चलते हैं। तो बच्चों ये रहा हमारा पार्किंग। तो बच्चों भी हम अपने स्पाइडरमैन को अपने स्कूटर पर बैठाते हैं और चलते हैं। तो बच्चों भी हम मॉल चलते हैं अपने स्पाइडरमैन को लेके। तो बच्चों भी हम चलते हैं अपने स्पाइडरमैन को लेके मॉल। तो बच्चों चलिए हम चलते हैं अपने स्पाइडरमैन को लेके। तो बच्चों भी हमारा आने वाला है मॉल। ठीक है तो बच्चों भी हम चलते हैं। तो बच्चों पहले हम अपनी गाड़ी पार्किंग में रखेंगे स्कूटी को, उसके बाद चलेंगे बच्चों हम। तो बच्चों अभी हम करते हैं अपना स्कूटर पार्किंग में। तो बच्चों अभी हम चलते हैं पार्किंग में। तो बच्चों ये देखिए हमसे पहले हमारी रेसिंग कार आ चुकी है। तो बच्चों अभी हम अपना स्कूटर पार्किंग में रखते हैं और चलते हैं। तो बच्चों ये रहा हमारा स्कूटर, अभी हम पार्किंग में रखेंगे और चलते हैं। तो बच्चों हम चलते हैं अपने स्कूटर को पार्किंग में रखेंगे और चलेंगे बच्चों। तो बच्चों ये रहा हमारा स्कूटर। तो बच्चों भी हम इन्हें पार्किंग में रखते हैं और चलते हैं बच्चों। तो बच्चों ये देखिए भी हम अपना स्कूटर पार्किंग में रख रहे हैं। तो बच्चों हम अपना स्पाइडरमैन उतारते हैं और चलते हैं मॉल। तो बच्चों ये देखिए अभी हमारा स्पाइडर उतर चुका है अभी है। तो बच्चों अभी हम चलते हैं मॉल। तो बच्चों अभी हमारा मॉल आने वाला है, बहुत ज़्यादा पास है बच्चों। तो बच्चों ये रहा हमारा मॉल। तो बच्चों ये देखिए हमारे मॉल को। वाह बच्चों ये देखिए यहाँ पे कितने सुंदर सुंदर खिलौने हैं। तो बच्चों ये देखिए यहाँ पे कितने सुंदर सुंदर खिलौने हैं। वाह बच्चों। तो बच्चों भी हम देखते हैं कि हमारे स्पाइडरमैन को क्या पसंद आता है। तो बच्चों ये रहा हमारे स्पाइडरमैन। तो बच्चों अभी हमारे स्पाइडरमैन को पूछते क्या चाहिए आपको, क्या चाहिए आपको। तो बच्चों हमारे स्पाइडरमैन बाइक मांग रहा है। तो बच्चों देखते भी हमारे दुकानदार भैया कहाँ गए दुकानदार भैया। हाँ जी। तो हमें ये चाहिए बाइक। ये बाइक कितने रुपए की है। ये 10 रुपए की है बाइक। एक दे दीजिए आप हमें। लीजिए। वाह बच्चों। तो बच्चों भी हमने बाइक खरीद ली है। तो बच्चों अभी हमको देखते कि अभी हमारे स्पाइडरमैन को और क्या चाहिए। तो बच्चों अभी हमारे स्पाइडरमैन को रेसिंग कार भी चाहिए। वाह बच्चों। ये रेसिंग कार कितने की रुपए की है। ये रेसिंग कार 5 रुपए की है। एक दे दीजिए आप मेरे को। लीजिए। बच्चों ये देखिए भी हमने रेसिंग कार भी ले ली है। वाह बच्चों। वाह बच्चों ये देखिए यहाँ पे फाइटर जेट भी है। तो बच्चों हमारे स्पाइडरमैन को फाइटर जेट भी चाहिए। फाइटर जेट कितने रुपए के है। फाइटर जेट 10 रुपए की है। एक दे दीजिए आप मेरे को। लीजिए। तो बच्चों भी हमने फाइटर जेट भी ले चुका है। तो बच्चों वो देखते हैं अभी हम और क्या लेंगे। वाह बच्चों ये देखिए यहाँ पे तो ये भी है। वाह बच्चों इसमें तो एलिफेंट भी और लोयन भी है। ये कितने रुपए का है। ये 150 का है। एक दे दीजिए आप मेरे को। तो बच्चों ये देखिए भी हमने ये भी ले लिया है। वाह बच्चों ये देखिए। वाह। तो बच्चों अभी हमारे स्पाइडरमैन को डंपर भी चाहिए। तो बच्चों अभी हमारे स्पाइडरमैन को डंपर भी चाहिए। तो हम डंपर भी ले लेते हैं। ये डंपर कितने रुपए का है। ये डंपर 50 रुपए का है। एक दे दीजिए आप मेरे को। बच्चों ये देखिए अभी हमने ये ले लिया है। तो बच्चों अभी हम देखते हैं कि हमने कितने सारे खिलौने खरीद लिए हैं। तो बच्चों ये देखिए अभी हमने इतने सारे खिलौने खरीद लिए हैं। ये देखिए अभी हमने इतने सारे खिलौने ले लिए हैं। तो बच्चों अभी हम देखते हैं कि और क्या क्या है। तो बच्चों ये देखिए यहाँ पे कार भी है। तो बच्चों अभी हम एक कार भी ले लेते हैं। ये कार कितने रुपए का है। कार 10 रुपए का है। एक दे दीजिए आप मेरे को। तो बच्चों ये देखिए ये रहा हमारा दुकानदार। वाह बच्चों। तो बच्चों अभी हमने कार भी ले ली है। वाह बच्चों ये देखिए यहाँ पे बस भी है। ये बस कितने रुपए की। ये बस 10 रुपए की है। एक दे दीजिए आप मेरे को। वाह बच्चों ये देखिए अभी हमने बस भी ले लिया है। तो बच्चों ये स्कूटर कितने का है। स्कूटर 20 रुपए का है। एक दे दीजिए आप मेरे को। वाह बच्चों ये देखिए। तो बच्चों अभी हमने अपने स्पाइडरमैन के लिए इतने सारे खिलौने खरीदे हैं। तो बच्चों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। बाय बाय बच्चों। तो बच्चों अभी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।